गाइस यहाँ पर रुके, तो बाइक खड़ी पीछे, अब आ जाते हैं यहाँ से। एक काम कर, पहले सीधे मुसागढ़ से चलते हैं। चल कहाँ से करेगा? आजा। कहाँ से करेगा? कहाँ से लेगा कपड़े? इधर से
राजा भैया जूते पहनते हुए चेक कर रहा है पैर के वो। राजा को पसंद नहीं है यहाँ से, चलो आओ दूसरे का चेक करते हैं। ले बट्टे बता कौन सा बजेगा, यहाँ से देख चेक करो। ये रहा अपना राजा, चेक कर एक बार, चेक कर ले कौन सा ले रहे। बहुत सारे दुकान, बहुत सारे देख रहे हैं अपन मुसागड़ी में। राजा को पसंद नहीं आ रहे अभी जूते, राजा देख के अभी बताया कहाँ पर है, चेक कर रहा है वो। आगे आगे राजा सही है। चलो भाई, हमने अपना चटाक किया। ये घड़ी अपनी बिल्डर आनी। नहीं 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 नहीं, ये खड़ी है अपनी क्या क्या खड़ी है? किट्टो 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 किट्टो। चल कहाँ चलना आप? चौराहे पे वहाँ पर? हैं? चला आखिरकार आएगी अपना राजा। पसंद आएंगे कपड़े, अब देखते हैं कहाँ लेके चलता है भाई। देख करो अपना मुद्दा घड़ी पसंद आएंगे तुझे कपड़े कैसे लग रहे? झकाझक चले चल लो भाई,
अपने राजा की खरीदारी हो गई है। देखो झोला जंगल से कितने सारे। अब चलते हैं अपन। क्या चलना है? अच्छा घर का चलने का बोल रहा है। चलो चलो मेरी रानी। चाबी कहाँ गई थी? ये रही। चलो आओ इधर से घुमा के निकल रहे। आराम से चलाएंगे गाड़ी। पता नहीं एंगल के सारा है। चल भाई तेरे लिए मैं कितनी देर तक रुका। चलो चलने दे इधर से। इधर चलने दे। आना बहुत खुश दिखते हुए। मोहल्ले में एंट्री करने वाले, पता नहीं कैसा क्या रिएक्शन आएगा। बहुत गाड़ियाँ चल रहा है यहाँ खाली गाड़ी। अरे भगा तो कुछ तो उठा रहा है। एक बचा हम नहीं भगाएंगे। राजा ने निकाल लिए बाइक, हमें निकालना पड़ेगा। इधर से रास्ता बंद है, इधर से रास्ता बंद है। तो इंसान मिले मेरा भाई तरफ आते हो आएगा पीछे पीछे। चलो घर पे आ गए भाई।